अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो जैसा कि आपको मेरी आवाज़ से पता चल गया होगा कि मैं आज बनाने वाली हूँ कहवा ज़ुकाम के लिए। तो इसके लिए हमने सबसे पहले ले लिए सौंफ, अजवाइन और ये है छोटा सा टुकड़ा सुहागा का। ये आपको पंसार की दुकान से आराम से मिल जाएगा। साथ ही हमने ले लिया 1 लौंग, 2 काली मिर्च और ये है बड़ी इलायची और दालचीनी। तो चलिए जी कहवा बनाते हैं। सबसे पहले हमने एक पैन ले लिया, उसमें 3 कप पानी शामिल करेंगे। उसके बाद हम इसमें ये सारे मसाला जात जो हमने प्लेट में निकाले थे ये ऐड कर देंगे और इसको दम पे रख के इतनी देर पकाएंगे कि ये 2 कप बाकी रह जाए। तो ये देखें जी, हमारा कहवा बनके तैयार हो चुका है। अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। इस तरह से हम इसको स्ट्रेन करके तो इसमें हनी ऐड करेंगे। मेरे पास अभी हनी नहीं है तो मैं इसमें शुगर ऐड करूँगी। हनी से इसका ज़्यादा फ़ायदा होगा। इसको आप दिन में 2 से 3 मरतबा इस्तेमाल करें। तो बच्चे जो कि 6 माह से बड़े हैं उनको भी आप ये इस्तेमाल करवा सकते हैं, 2 से 3 चम्मच। उम्मीद है रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अल्लाह हाफ़िज़।